बेबी को हर फीड के बाद बर्प कराना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज़ जब भी बेबी फीड लेता है तो मिल्क के साथ साथ उसके टमी में एयर भी जाती है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर बेबी बॉटल फीड ले रहा है तभी एयर जा रही है, मदर फीड में भी एयर जाती है। अगर बेबी ने परफेक्टली लैच नहीं किया है या गलत पोजीशन में है फीड करते टाइम, या फिर जल्दी जल्दी या ईगरली फीड कर रहा है, तो ये सब रीजंस की वजह से बेबी को डिस्कम्फर्ट होता है, बेबी को कॉलिक पेन हो सकता है या फिर बेबी दूध बाहर निकाल सकता है। इन सब से बचने के लिए बर्प कराना बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेरे घर में तो अभी सभी परफेक्ट हो चुके हैं बेबी को बर्प कराने में।